holly leaf plunger fondant and cookie cutter 3 pieces सेट प्लास्टिक। इस प्लास्टिक सेट की मदद से आप फॉन्डेंट वर्क कर सकते हैं और ये जो हॉली लीफ शेप है ये अपनी कुकीज़ में इस शेप में आप अपनी कुकीज़ भी रेडी कर सकते हैं और फॉन्डेंट वर्क भी कर सकते हैं। वर्क पेस्ट शुगर पेस्ट वगैरह पे जो हम वर्क करते हैं इसी टू कैरी इसी टू यूज़ के डायरेक्टली आपने फॉन्डेंट पे प्रेस किया और जब इसको आप प्रेस करेंगे तो ये डिज़ाइन ये जो अमेजिंग टेक्सचर है इसका लीफ का ये आपके फॉन्डेंट पे अप्लाई हो जाएगा। इससे आप अपने केक्स कप केक चीज़ केक मूस केक्स पे या फिर अपने अदर डिज़र्ट्स पे भी आप वर्क कर सकते हैं अमेजिंग कलरफुल फॉन्डेंट से इन प्लंजर्स की मदद से।